एक ऐसा डिश जो आप हर रोज खा सकते हैं। जो हर रोज खा सकते हैं? आई थिंक अंडा। That's a good one. जो आप रोज खा सकते हैं। एवरी डे ऑफ योर लाइफ। हाँ, अंडा कोई भी फॉर्म में, ऑमलेट, भुर्जी, फ्राइड एग। Can I steal that? हाँ, ले लो। अंडा। आप दोनों एग्स खाते हैं? वाओ, आई थिंक दैट्स एन इजी आंसर। आई एग्री, खा सकते हैं। कुछ ऐसा जो आपको बिल्कुल पसंद ना हो? दही। दही? ओए, ऐसे कैसे? क्या हुआ ना, बचपन में मुझे बिल्कुल उसकी स्मेल और टेक्सचर वगैरह अच्छी नहीं लगती थी।